तो रिसेंटली मैंने एक $21 का कीबोर्ड लिया है जो कि पाकिस्तानी कुछ 6000 रुपए बनते हैं। कीबोर्ड की कंपनी का नाम है TMKB और कीबोर्ड का मॉडल है T63 जो कि एक 60% वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है। जैसे ही आप कीबोर्ड को अनबॉक्स करेंगे सबसे पहले आपको कीबोर्ड दिखेगा और जो स्विचेस हैं वो रेड स्विचेस हैं। आपको कीबोर्ड की कुछ एक्सेसरीज नजर आएंगी जैसे कि एक ब्रेडेड ब्लैक USB-C डिटैचेबल केबल, एक की कैप पुलर। कंपनी के हिसाब से दिस कीबोर्ड कैन लास्ट अप टू 12 days with the backlight on and 6 months with the backlight off. This keyboard has 19 different kinds of lighting effects. Anti-slip mats भी दिए गए हैं। अब आते हैं उस चीज पे जिसका है सबको इंतजार and that is the sound of this mechanical keyboard. आवाज सुनने से पहले लाइक, फॉलो, शेयर जरूर कीजिएगा।